नेहा कक्कड़ दोस्तों के साथ कर रही थी डांस, तभी आवाज आई मोटे कितने हो गए। देखें वीडियो। नेहा कक्कड़ न सिर्फ सिंगिंग की दुनिया की क्वीन है बल्कि सोशल मीडिया पर भी उनका जमकर सिक्का चलता है। नेहा कक्कड़ के वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर गर्दा उड़ाते हैं। नेहा कक्कड़ ने दोस्तों के साथ मस्ती का एक वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें वे दोस्तों के साथ डांस कर रही हैं। गाने के बीच में ही अचानक आवाज आती है कि मोटे कितने हो गए। नेहा कक्कड़ और उनके दोस्तों का डांस और दोनों ही बहुत फनी है। नेहा कक्कड़ के इस वीडियो खूब देखा जा रहा है और उनका अंदाज बहुत ही क्यूट है। नेहा कक्कड़ बॉलीवुड की शानदार आवाजों में गिनी जाती हैं और अक्सर उनके सॉन्ग टॉप चार्ट में रहते हैं। नेहा कक्कड़ का अंक मारे सॉन्ग खूब पॉपुलर हुआ था और इस सॉन्ग में रणवीर सिंह और सारा अली खान ने जमकर डांस किया था और सॉन्ग चार्टबस्टर बन गया था। लेकिन मोटे कितने हो गए में भी नेहा कक्कड़ क्लासिक अंदाज में दिखी रही हैं। नेहा कक्कड़ दिल्ली की रहने वाली हैं और बचपन से सिंगिंग कर रही हैं। 30 वर्षीय नेहा कक्कड़ ने सिंगिंग रियलिटी शो इंडियन आइडल में 2006 में हिस्सा लिया था और वे इस शो की जज भी कर चुकी हैं। कुछ दिन पहले ही नेहा कक्कड़ ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर बॉयफ्रेंड हिमांशु कोहली से ब्रेकअप की खबर दी थी और वे कई मौकों पर काफी इमोशनल भी होती नजर आई थी। लेकिन अब वे अपने करियर पर फिर से तेज रफ्तार से दौड़ रही हैं।